सबसे पहले ये लड़की एक खिलौने को फोन के सामने रखती है और कुछ दूर जाकर एक बॉल को लाती है और ऐसे मारती है। तो देखो ये देखने में कितना औसम लग रहा है। और फिर ये दूसरी लड़की एक लाल मिर्च को फोन के सामने रखती है, फिर कुछ दूर जाकर ऐसे उछलती है, तो फिर देखने में ऐसा लगता है जैसे कि ये लड़की एक मिर्ची को पकड़कर झूल रही हो। फिर ये लड़की एक चेरी के गुच्छे को अपने फोन के सामने रखकर कुछ दूर जाकर बैठ जाती है। लेकिन उसको देखने से पहले हमारे पापा हमारे हर एक सपने को पूरा करने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। तो आज उस प्यारे से पापा के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जिसको ये कठोर सच सुन के बुरा लगा तो वह इस वीडियो से दूर रहे। तो फिर ये देखने में ऐसा लगता है जैसे कि ये लड़की एक चेरी के पेड़ के ऊपर चढ़ रही हो।